welcome back to my channel Live with us. So today we are going to prepare garlic bread. For that we will be needing following ingredients: Italian bread. If you don't have, you can use normal bread. Mozzarella cheese, you can use this cheese also, normal cheese. Butter, garlic, red chili flakes, garlic powder, parsley flakes and oregano leaves. So let's start preparing garlic bread. सबसे पहले हम इसमें बटर ऐड करेंगे। गैस को मीडियम फ्लेम पे ऑन कर लेंगे। बटर मेल्ट हो चुका है। नाउ वी आर एडिंग गार्लिक। फाइनली चॉप्ड गार्लिक हम यहाँ पे यूज करेंगे। जितना बारीक हो सके उतना बारीक आप इसे चॉप करें। अच्छे से मिक्स कर देंगे। गार्लिक को जलाना नहीं है क्योंकि बाद में ओवन में भी बेक होगी गार्लिक ब्रेड। हल्का सा। नाउ वी आर एडिंग parsley leaves, oregano leaves, little bit of garlic powder, chili flakes. अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो इसे हम अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। ये हमारा मिक्स बन के रेडी है। अब इस मिक्स को ब्रेड पर स्प्रेड करेंगे ब्रश की मदद से। इस पे चीज स्प्रेड करेंगे। चीज आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा चीज़ खाना पसंद है तो आप ज़्यादा चीज़ डालिए। इसके बाद अवन को हम 400 पे सेट करेंगे। ट्वेंटी मिनट्स तक हम इसे कुक होने देंगे। कुकिंग टाइम 20 मिनट्स। ये हमारा गार्लिक ब्रेड बनकर तैयार है। इसे आप चाय के साथ सर्व कर सकते हैं। और गार्लिक ब्रेड इज रेडी। Please subscribe to my channel. Thanks for watching this video. Thank you so much. Please like, subscribe and share. Thank you so much. Namaskar.